नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल टेक्निकल ब्लॉग में। आज हम एक फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन व्हर्लपूल की है, जिसमें चेक करेंगे और रिपेयर करेंगे इस मशीन को। पहले तो इसको चेक कर लेंगे कि प्रॉब्लम क्या है। ये पानी की लाइन है, जिसमें हम बाईपास करके पानी ऊपर से डाल देंगे, जो पानी को सेंसर मशीन को सेंसर मिलेगा और मशीन चालू हो जाएगी। तो ये शॉर्टकट तरीका है मशीन को चलाने का। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। वीडियो अंत तक देखना, जब ही समझ में आ पाएगा कि हम क्या कर रहे हैं। तो ये मशीन आप देख सकते हैं कि मशीन चालू हो गई है और इसमें से आवाज आ रही है, घर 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 की आवाज आ रही है इसमें से। आप सुनना इसको। हाँ, क्या बात होगी। तो इस तरह की आवाज को कैसे बंद करें और इसमें क्या प्रॉब्लम है, तो इस मशीन को खोलेंगे और ड्रम को ओपन करेंगे, पूरी मशीन को ओपन करेंगे और इसमें देखेंगे कि प्रॉब्लम है क्या और क्या कैसे सही होगी। तो इन सारी चीजों को इस वीडियो में चेक करेंगे और रिपेयर करेंगे। हमने मशीन को चेक तो कर लिया है, अब बारी आती है कि मशीन को खोला कैसे जाए और सबसे पहला चीज क्या खोला जाए जिससे मशीन हमारी ओपन होती चली जाए। तो सबसे पहले हम खोलने की इसमें चेक करेंगे और कहाँ से खुलेगा ये भी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो ये आप ड्रम देख सकते हैं, इसका ये टाइमर है, बहुत पुराने मॉडल का ये टाइमर है, जिसको हमें तो खोलना नहीं है। ये पुराने मॉडल का टाइमर है, इसके ऊपर एक जो पत्थर लगा हुआ है। सारी चीजें स्टेप बाय स्टेप खोलेंगे। तो ये इसकी व्हील लगी हुई है, इसको मोटर से जो बेल्ट है, पहले तो व्हील से इसके बेल्ट को रिमूव करना है और इसके व्हील में जो ड्रम की जो व्हील है, इसमें बोल्ट लगा होगा और इसको बोल्ट को खोलना है आसानी से। इसमें स्लॉट बने होते हैं, वो आसानी से व्हील निकल आती है बाहर को। तो बस उसको निकाल लेना है और इसके ऊपर का जो पत्थर है, पत्थर के दो बोल्ट है, एक इस साइड का बड़ा बोल्ट है और एक इस साइड का। और ये ड्रम की इसमें रिपीट टाइप में क्लिप सी लगी हुई है, ड्रम को खोलने के लिए क्लिप लगी हुई है, चारों तरफ क्लिप लगी हुई है। तकरीबन 15 या 12 क्लिप लगी होगी इसमें। तो ये जो इसमें पत्थर लगा हुआ है, जो बैलेंस बनाए रखता है, एक ऊपर लगा होगा और एक नीचे की साइड में लगा होगा। तो इस पत्थर को खोलने के लिए इसमें दो बोल्ट, लंबे लंबे बोल्ट्स लगे हुए हैं, उसके नट बोल्ट खोल के इस पत्थर को रिमूव कर लेना है। और पत्थर रिमूव होने के बाद आप इसकी जो गैस्केट देख रहे हैं, गैस्केट लगी होगी, गैस्केट के अंदर इसमें इसकी जो गैस्केट है उसको लॉक करने के लिए एक रिंग टाइप में एक स्प्रिंग लगी होगी। जो स्प्रिंग को हमें पहले रिमूव करना है टेस्टर की मदद से। आसानी से स्प्रिंग है और ये आसानी से खुल जाती है। तो सबसे पहले इसको रिमूव कर दें और इसके अंदर भी एक होगी, वो उसको खोलने के लिए हमें ये इसका फ्रंट जो पैनल है, बॉडी का कवर, उसको खोलना पड़ेगा अंदर वाली खोलने के लिए। और बाहर वाला तो आसानी से रिमूव यहाँ से हो जाएगा। तो हम इसको फटाफट इसको खोल लेते हैं और खोलने के बाद आगे का आपको दिखाते हैं कि आगे क्या हम खोलने जा रहे हैं। इसका जो पत्थर था हमने इसको रिमूव कर दिया है और अब हम इसके जो ड्रम है, ड्रम एक फ्रंट और एक बैक साइड का जो ड्रम होता है, दो हिस्सों में होता है। तो दो हिस्सों का जो ड्रम है, हमें इसके बीच में देखना है कि इसके बीच में कुछ वोल्टिंग है या फिर क्लिप लगी हुई है। तो इसमें आप देख सकते हैं, जैसे मैंने पहले भी बताया था कि इसमें क्लिप लगी होगी। 10-15 क्लिप इसमें लगी हुई थी। जो पुराने मॉडल का व्हर्लपूल का मशीन था, उसमें 15 या 20 के आसपास क्लिप लगी होगी, जो साइड में है। इसके बीच में सेंटर में ये क्लिप है। तो इन क्लिपों को आप टेस्टर की मदद से, पेचकस की मदद से आसानी से इसको रिमूव कर सकते हैं। इसमें वोल्टिंग नहीं है और ये क्लिप आप देख सकते हैं, इस मॉडल की क्लिप है जो आसानी से सेट हो जाती है। तो इस तरह से सारी क्लिपों को आपको रिमूव कर देना है, तो ड्रम अलग हो जाएगा इस एक पार्ट से दूसरे पार्ट को जो। तो इस तरह से आपको रिमूव कर लेना है। और इसका जो फ्रंट कवर है, तो फ्रंट कवर खोलने के लिए आपको यहाँ पे पेच लगे होंगे ऊपर की साइड में। तो इस पेच को खोलना है। यहाँ पे आपको पेच में दिखा देता हूँ, यहाँ पे ये पेच है और
यहाँ से इस तरह से ये कवर खुल जाएगा और कवर खुलने के बाद 2 पेच और मिलेंगे नीचे की साइड में। तो इन पेचों को खोलना है आपको अच्छी तरह से, और वो पेच खोलने के बाद मैं आपको आगे का वो दिखाता हूँ कि स्प्रिंग इसके अंदर, इसके बाहर तो स्प्रिंग लगी हुई थी गैस्केट में, लेकिन अंदर कैसे है और अंदर से कैसे खोलना है तो वो आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं इस वोल्ट को खोल लेता हूँ। इसमें जंग लग चुका है, पानी की वजह से इसमें जंग लग गया है, और मशीनों में अधिकतर जंग लग ही जाता है। तो इन जंग को छुड़ाने का तरीका तो कुछ नहीं है, लेकिन ये है कि पेचकस की मदद से आप आसानी से खोल सकते हैं, पेच कोई सा भी हो। तो ये पेच को हम खोल दिए हैं और आप देख सकते हैं इसमें, तो ये पेच खुल गया है। और ये 2 पेच होते हैं और 2 इसके नीचे साइड पेच होते हैं। तो हमने इन पेचों को खोल दिया है और इसके नीचे की साइड में ये मशीन को मैंने लेटा दिया है, और नीचे की साइड में कैपेसिटर लगा होगा। तो इस कैपेसिटर को भी रिमूव करना है, और कैपेसिटर रिमूव करने के बाद हमारा ये जो ड्रम वगैरह है ये बाहर जब ही आएगा, क्योंकि स्पेस चाहिए। और स्पेस बन जाएगा, इसके बाद ये ड्रम बाहर निकलेगा। ड्रम बाहर निकालने से पहले हमें इसके, जो मैंने बताया था कि इसकी जो वायरिंग है, वायरिंग को भी रिमूव करना है। और ये जो गैस्केट है, गैस्केट के अंदर साइड कैसे लॉक है, इस लॉक को भी खोलना है। तो ये लॉक खोलने के मैं आपको दिखाता हूँ कि लॉक किस तरह से टाइट है। आप ये देख सकते हैं, इसमें भी एक छल्ला सा बना हुआ है, रिंग, जो जिसमें पेच टाइट होना है। और ये आसानी से पेच खोलने के बाद ये आप लूज लूज करके आप इसकी रिंग निकाल सकते हैं। तो इस तरह से आपको लूज करना है। और इसमें पेचकस इतना स्पेस नहीं है कि पेचकस जा सके, तो आप टेस्टर की मदद से आसानी से खोल सकते हैं। तो हमने भी ऐसा ही किया और टेस्टर की मदद से इसको खोला है, और खोलने के बाद ये सील बाहर आ जाएगी। तो देखिए आपको हमने कैसे इस तरह से निकाला है इसको। ये सील, ये डोर सील जो है, डोर सील, इसको डोर सील बोलते हैं, तो ये बाहर आ चुकी है। और इस ड्रम, अंदर वाले ड्रम को बॉडी से निकालने के लिए थोड़ा सा आपको मेहनत करना पड़ सकता है। तो हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ा और अब बकायदा निकल चुका है। तो अब चेक करेंगे कि प्रॉब्लम कहाँ पे। बैरिंग तो खराब ही निकली है, बैरिंग टूट चुकी है, और बैरिंग टूटने का कारण आपको भी दिखाऊंगा कि बैरिंग क्यों टूटी है और इसमें क्या क्या है। तो आप ये देख सकते हैं, इसके जो ड्रम के जो बेस में हब लगा होता है, हब टूट गया है, ये टूटा हुआ है। और घिस घिस के एक तरफा चलने की वजह से इसमें बैरिंग और शाफ्ट में भी हल्के से स्क्रैचेस वगैरह, जो इमरी पेपर लगा देंगे तो सही हो जाएगा। ये ड्रम इसमें बॉडी से बिल्कुल अलग हो चुका है, और ये ड्रम चेंज नहीं करना है। इसका जो हब है, हब को आपको चेंज करना पड़ेगा। और ये बैरिंग आपको निकालना है, बैरिंग अच्छी तरीके से इसमें से, कि अगर टूटी है तो आपको बढ़िया तरह से बैरिंग निकाल देना है, ड्रम खराब ना हो, इसकी बॉडी, ड्रम की जो बॉडी है वो खराब ना हो। तो ये बैरिंग निकल चुकी है, इसमें 6204 की बैरिंग यूज हो रही है। और दूसरी साइड का बैरिंग निकालने से पहले यहाँ पे एक सील लगी होगी, तो इस सील को साफ कर लेना है आपको। अच्छी तरह से साफ करने के बाद उधर से आप प्रेशर, कोई चोट मारेंगे पीछे साइड, बैक साइड से चोट मारेंगे तो ये आसानी से निकल जाएगा।
ये हमने इसमें पानी डाल के साफ किया है और ये सील आपको दिखाई दे रही है। तो हमने इसमें हल्का सा चोट मारा है और चोट मारने की वजह से वो निकल गई, बेरिंग बेरिंग भी निकल गई है और सील इसकी बाहर आ चुकी है। इस साइड 6206 की जो बेरिंग है वो इधर यूज हो रही है। 6204 और 6206 की दो बेरिंग इसमें यूज होती है। हो सकता है कि किसी और मशीनों में कोई और बेरिंग यूज हो रही हो, लेकिन अधिकतर ये यूज होती है। तो हमने मशीन को जैसे खोला था और उसी तरीके से मशीन को हमने सेट कर दिया है और इसका हब भी, जो हब टूटा हुआ था, उसको भी चेंज कर दिया है। तो मशीन ये पूरी तरह से चालू हो गई है और मशीन हमने चलाकर भी देख लिया है। सारे पार्ट्स इस जितने भी थे असेंबल्ड कर दिया है। असेंबलिंग करने के बाद फाइनली ये मशीन चालू हो चुकी है और हम इसको ऑनर को चालू करके अब दिखा देंगे। तो वीडियो पूरी हो चुकी है और वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद, और फिर मिलेंगे किसी और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।